Let's go. Hey guys, hi. This is Abhishek, Master Teacher of Physics at Vedantu. How is it going on, guys? Welcome to this session. Ram Ram, Namaste. Yes, Sanketiv, I hope you will be able to see me right now. Hi Tanishka, hi Surekha, hi Anonymous, how are you doing? Hi Divya, hi Roshan, kya baat hai? Srikantan, hi. Shakti says, congrats Onak. I know, Shakti, congratulations. Hello guys, you're very excited. Same here guys, I'm also very, very excited because it's been a long time dream for me, myself, to actually get into the space industry. That's the reason why I myself did aerospace, and then all obviously you know why I'm standing here, because I got my calling while I'm teaching, isn't it? So that's my call. I'm pretty sure here many of you guys might be interested to be in the space industry. Doesn't matter to be in a private sector or in government sector. I'm pretty sure many hope here to actually be in ISRO, who is doing some crazy things for India's space future, isn't it? And there comes the one of the biggest milestones, not only in India's space history, but also in the world space history, where we see Chandrayaan 2, that makes India the fourth country to actually make that happen, isn't it? So my dear students, welcome once back again to the session, and today we are going to enjoy so damn much. ठीक है, जस्ट गिव मी मोमेंट. ओके, यस, लेट मी सी द चैट्स राइट नाउ. यस, सो माय डियर स्टूडेंट्स, आई होप ऑल ऑफ यू आर डूइंग रियली गुड. लेट्स गो अहेड एंड स्टार्ट टुडेस सेशन. नाउ टुडेस सेशन माय डियर स्टूडेंट्स, वी विल बी टॉकिंग अबाउट द व्हेन, व्हाट, व्हाई एंड हाउ डज दिस चंद्रयान 2 टुक प्लेस. These are the four basic things which we are going to talk about, and obviously we'll be putting more importance in the why and the what more than the other two parts. ठीक है, ये कैसे हो पाया और मतलब ISRO ने कैसे कर दिया. ठीक है, तो let's go ahead and start today's session, my dear students. So we'll be starting this session with the help of a very interesting video that I'm pretty sure कि many of you guys might have seen this video already. Let's go ahead and try to watch this video and see कि what actually is happening in this particular video. ठीक है, just give me a moment. ओके, तो ये है ISRO से लॉन्च किया गया एनिमेटेड वीडियो. सो आई एम प्रीटी श्योर कि इफ यू गाइस नोटिस, वंस द रॉकेट्स लॉन्च्ड, आई एम प्रीटी श्योर कि ऑल ऑफ यू गाइस नो कि कौन से रॉकेट से लॉन्च किया गया था. इट वाज GSLV Mark 3. विल बी टॉकिंग अबाउट दैट एज ऑल्सो इन अ वेरी डिटेल मैनर टूडे. एंड वंस द रॉकेट रीचेस इज स्पेस, ऑब्वियसली वॉट हैपन्स, ऑल द एरोडायनामिक पार्ट्स आर रिमूव्ड, एंड वंस इट रीचेस इट्स ऑर्बिट, क्या होता है कि सारे इंजन रिमूव हो जाते हैं एंड द सैटेलाइट इज लॉन्च्ड इनटू इट्स ऑर्बिट. विल बी टॉकिंग अबाउट ऑल दीज पार्ट्स इन वेरी मच डिटेल टुडे. आई एम जस्ट गिविंग यू द इंट्रोडक्शन विद द हेल्प ऑफ द वीडियो. एंड वंस अ सैटेलाइट इज इन द ऑर्बिट, इट स्टार्ट्स ऑर्बिटिंग अराउंड द अर्थ मल्टीपल टाइम्स, विच वॉज द मोस्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन विच आई गॉट फ्रॉम यू गाइस कि सर ये बार बार क्यों घूम रहा है और ये सीधा अर्थ से मून पे क्यों नहीं जा रहा, ये ऐसे घूम घूम के क्यों जा रहा है. दिस वॉज द मोस्ट कॉमन क्वेश्चन विच आई गॉट एंड विच आई बी एंसरिंग दैट टुडे एज वेल. सो होल्ड ऑन फॉर दैट. एंड वंस इट टेक्स इनफ अमाउंट ऑफ ऑर्बिट्स फॉर रीजंस अननोन येट, व्हाट हैपेंस इज दैट पर्टिकुलर सैटेलाइट रीचेस द मून सरफेस, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. यस, ओके, yes, it reach it at a certain amount of time, it leaves the earth's orbit and it goes directly to the moon's orbit, where the moon captures it with the help of its gravitational field, and at that particular position the satellite starts revolving around the moon. Now again, it is not revolving around only for one time, it is rotating around the moon multiple amount of times, again at least taking 5 more rounds again, similar to how it actually came out of the earth. Then after, the satellite takes multiple number of orbits for again no reasons why, which we'll talk about in detail, the satellite launches, and that satellite, which we call as the orbiter, it gives out the lander. The lander actually revolves around the moon, scans the moon's surface properly, and finds out where it has to launch, where it has to land properly. Once it's land, as you can see, the lander is now ejected from the satellite. The lander is now actually scanning the moon. You'll be able to see that very soon right now. Yes. Okay. Yes, as you can see that the lander is scanning the moon right now for the exact location to land. It has to land at the southern region, as we all got to know. And once it lands, what happens?
And the lander, we'll talk about that in detail as well. And once the lander lands, it ejects out what? I'm pretty sure you guys are aware of the fact. The lander ejects out nothing else but the rover, one of the first kinds made by India indigenously in India itself. And that rover's name is called as Pragyan, which we'll be talking about in detail again. And after Pragyan comes out, it starts experimenting on the moon surface itself. So this is the entire process of the Chandrayaan 2. Pragyan collects experimental evidences of water from the surface of the moon, conveys it to the lander. The lander conveys it to the orbiter. The orbiter conveys it to the mission control room in India, sitting down in Satish Dhawan Space Center. And that is what, my dear students, is going to happen today's session also. Let's see the nooks and niche of everything which is going to happen in this particular scenario. Theek hai? So ab hum aage badhte hain. Yes. So as I said, Chandrayaan 2 is the first space mission conducted by India which can have a soft landing on the moon's south polar region. Now the first and the foremost question I got from you guys, that are the students, ki sir, why polar regions? Why not any other region on moon? South pole hi kyun? Kyun nahi any other regions? Why polar regions first of all? The basic answer to this question is, guys, ki we all know polar regions mein we have the tendency to actually get water in the form of ice, isn't it? If water is available in the open manner, in the liquid form, what happens? It vaporizes, it evaporates. So agar koi aur normal region mein wo situate ho jata hai, tab kya hota hai? Tab ye ho sakta hai ki water vaporize ho jane ke wajah se uske evidences hame nahi mil pate hain koi bhi region mein. But if we are going forward for the polar regions, it has the maximum capacity, jo solidified water hai, that is in the form of ice, that might get deposited under the moon landings. Jiske wajah se jo bhi soil upar covered hua hai, we can dig that up, we can find out the evidences of water. That is the reason why we go forward for south or north polar regions. And apart from also one more consideration here is, jo water found hone ke chances sabse zyada polar regions mein hote hain. Even on earth it is the same matter. Theek hai? Kyunki jo bhi hamari sea hai, jo bhi hamari water bodies hai, we have clear idea ki those are the water bodies melted out from the polar regions. So that is, my dear students, for you guys the first question, ki south polar region kyun choose kiya gaya hai? That is the answer to you guys. Let's move forward right now. Now the question comes ki why? Why kyun hai? Sabse pehle sabko pata hai ki it has to understand, number one, the moon's origin. Moon kaise originate hua tha? Uske baad, obviously, to map the moon's polar region for obviously the evidences of water. The third point is the major and the most critical point rather than the first two. Theek hai? So, ye teen cheeze, my dear students, are going to be considered. Now comes about Khushi's question, why not North Pole? It definitely can go to North Pole, but the trajectory. मैं आपको ट्रैजेक्टरी दिखाऊंगा थोड़ी देर में. यू विल अंडरस्टैंड कि क्यों नॉर्थ पोल नहीं, क्यों साउथ पोल. बिकॉज द लॉन्च टाइमिंग एंड द यू नो मून्स रोटेशन टाइमिंग गॉट मैच विद द साउथ पोल एंड हेंस वी प्रोसीड विद द साउथ पोल. विल टेल यू गाइस दैट इन डिटेल्स, डोंट वरी. नाउ कम्स द क्वेश्चन कि हमने क्या क्या भेजा है. What has happened right from Earth to go there? Now, this is the key point here, guys. This is the crux. This is the soul of Chandrayaan 2. I want all of you guys to focus completely here. So, kya kya bheja hai humne? Obviously, humne bheja hai sabse pehli cheez, jisko kehte hain orbiter. Ye orbiter wo cheez hai, jo Earth se nikal ke moon tak jayegi, wahan pe lander ko eject karegi, लैंडर आएगा. तो ये वो चीज है जो सारे चीजों को लेके जा रहा है फ्रॉम अर्थ टू मून. तो इसको हम समझ सकते हैं कि इट इज अ टाइप ऑफ अ बस जो पैसेंजर्स को अर्थ से मून की तरफ ले जा रहा है. तो दैट इज द काइंड ऑफ अ बस राइट देयर. तो इस ऑर्बिटर का वेट कितना है? इस ऑर्बिटर का वेट यानी कि मास इज नथिंग बट क्लोज टू 2400 केजीस. डैम, दैट इज टू मच. मतलब तीन हाथियों के साइज का. सो दैट इज द वेट ऑफ एटलीस्ट 3 to 4 एलिफेंट्स. उसके साइज का वेट लेके जा रहा है आपका ऑर्बिटर. ये सिर्फ ऑर्बिटर का वेट है. ऑर्बिटर क्या लेके जा रहा है उसका वेट नहीं है, ये सिर्फ ऑर्बिटर का वेट है. उसके अलावा आप देख सकते हो कि सेकंड चीज जो जा रही है ऑर्बिटर के साथ, ऑर्बिटर के अंदर, वो जा रहा है विक्रम. विक्रम क्या है? विक्रम इज द लैंडर. अब ये विक्रम नाम कैसे पड़ा लैंडर का? लैंडर का नाम विक्रम इसलिए पड़ा क्योंकि
ऑब्वियसली विक्रम साराभाई की वजह से, हु इज द फादर ऑफ इंडियन स्पेस रिसर्च. आई होप ऑल यू गाइस नो दैट. तो विक्रम नाम इसलिए दिया गया फॉर द लैंडर. अब लैंडर क्या करता है, लैंडर ऑर्बिटर से निकलता है और मून पे लैंड करता है, इसलिए उसका नाम क्या रख दिया, लैंडर. ठीक है, अब लैंडर क्या करेगा, लैंडर इजेक्ट करेगा क्या, प्रज्ञान को. प्रज्ञान का मतलब क्या होता है, प्रज्ञान का मतलब होता है विजडम. प्रज्ञान मींस विजडम. अब प्रज्ञान क्या करता है, प्रज्ञान इज नथिंग बट अ रोवर. रोवर यानी कि आप लोगों ने रिमोट कंट्रोल्ड कार को देखा होगा, रिमोट कंट्रोल्ड मशीन को देखा होगा मूवीज में, इट इज समथिंग लाइक दैट. ठीक है, तो रोवर क्या करता है, रोवर लैंडर से निकलता है, मून के सरफेस पे आता है, एंड दिस पर्टिकुलर रोवर कैन ट्रेवल फॉर एटलीस्ट 500 मीटर्स मून के ऊपर, यानी कि आधे किलोमीटर तक ये रोवर मूव कर सकता है, जो आपने वीडियो में देखा, दोबारा देखेंगे. तो रोवर मूव करता है, एक्सपेरिमेंटल सेटअप्स वो कैलकुलेट करता है, वो सारे सैंपल्स उठाता है, और उसके बाद टेस्टिंग भी करता है, और चाहे तो वापस भी आता है लैंडर में. तो अभी रोवर ने जो भी सैंपल्स कलेक्ट किए, जो भी डेटा कैलकुलेट किया, रोवर सिर्फ, प्रज्ञान जो है सिर्फ उसके सारे डिटेल्स लैंडर को भेज सकता है. लेकिन जो हमारा लैंडर है वो बहुत ज्यादा तेज है. लैंडर क्या कर सकता है, जो भी उसके पास कम्युनिकेटेड चीजें हैं वो या तो ISRO को डायरेक्टली भेज सकता है या तो ऑर्बिटर के थ्रू भेज सकता है. तो आप लोग ये सोच रहे हो सर तो फिर ऑर्बिटर की जरूरत ही क्या है, मतलब लैंडर को डायरेक्टली भेजने दो, ऑर्बिटर के थ्रू क्यों जाना है, ज्यादा टाइम लगेगा. बिल्कुल सही सोच रहे हो आप. लेकिन इमेजिन करो लैंडर के जब लैंड होते वक्त कुछ भी गड़बड़ हो गई तो सॉफ्ट लैंडिंग के बदले हो जाएगा. तब क्या हो सकता है, जो भी कम्युनिकेटिव डिवाइसेस हैं उसके ऊपर जो है सब तहस महस हो सकते हैं. एवरीथिंग कुड बी डिस्ट्रॉयड, सो वी गो कंप्लीटली आउट ऑफ हैंड. तो अगर हमने कम्युनिकेशन डिवाइस सिर्फ लैंडर को दी गई होती तो ये सब हो सकता था. तो ISRO बीइंग दी वाइस ऑर्गेनाइजेशन, दे हैव अ कम्युनिकेटिव डिवाइस इन द लैंडर ऑल्सो, एंड ऑल्सो दे हैव इट ऑन द ऑर्बिटर. ठीक है, तो लैंडर डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकता है या तो ऑर्बिटर के थ्रू भी भेज सकता है. इसका मतलब यह हुआ कि ऑर्बिटर में भी एक ट्रांसमिशन डिवाइस है जो सारे डेटा कलेक्टेड को ISRO की ओर भेजता है, यानी अर्थ तक भेजता है. तो मेरे बच्चों ये था वॉट. लेकिन अगर आपने एक चीज नोटिस की होगी, ऑर्बिटर का वेट है 2400 kg, ठीक है, यानी कि चार हाथी. विक्रम का वेट है 1500 kg, यानी कि एटलीस्ट दो हाथी, पांच हाथी हो चुके हैं. और प्रज्ञान का वेट है सिर्फ 27 kg, यानी कि और क्लोज टू योर वेट. तो यानी कि पांच हाथियां और एक आप. इन चीजों को उठाकर अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स को तोड़कर स्पेस में जाना और वहां से उसको मून तक लेके जाना कौन कर सकता है, सिर्फ एक ही चीज कर सकती है, बताओ ये क्या नाम है इसका. इसका नाम है GSLV Mark III, वन ऑफ द बेस्ट लॉन्च व्हीकल्स मेड बाय ISRO, और आई वुड से इंडिया, नॉट आई वुड से वन ऑफ द बेस्ट, आई वुड से द बेस्ट लॉन्च व्हीकल मेड बाय इट. सिर्फ GSLV Mark III के पास ये कैपेबिलिटी है कि वो एटलीस्ट 4000 से 5000 kg का वेट उठा सके. सिर्फ GSLV Mark III के पास ये कैपेबिलिटी है, 4000 से 5000 kg, यानी कि 4 टन से 5 टन तक की केजी का वेट उठाकर वो यहां से अर्थ से स्पेस तक जा सकता है. सिर्फ GSLV Mark III के पास ये कैपेबिलिटी है. दैट इज द रीजन व्हाई इतना बड़ा मिशन पूरा हो पाया. आप लोगों ने न्यूज में सुना होगा, कितने लोगों ने न्यूज में सुना था इस बारे में कि अरे आई लव द थिंग खुशी सेट्स रियल बाहुबली ऑफ इंडिया. दैट इज अ डैम गुड नेम मैन. द रियल बाहुबली ऑफ इंडिया इज डेफिनेटली GSLV Mark III. 4 टन का वेट. आपको पता है GSLV Mark III का वेट कितना है? आप GSLV Mark III का वेट बता सकते हो? एनी आइडियाज GSLV Mark III का वेट बता सकते हो आप लोग? कोई भी एक गेस करके बता दो. 1000 kg, 10,000 kg, बहुत क्लोज जा रहे हो, बहुत क्लोज जा रहे हो. एक काम करो, इस पर्टिकुलर चीज को एक होमवर्क ले लेना, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग इसका टोटल वेट देख के बहुत ज्यादा डर जाओगे. क्योंकि जो मैं बता देता हूं आपको कि हमारे जो GSLV Mark III है वो तीन टाइप का
इंजन लेके जा रहा है ऊपर, कितने टाइप का, तीन टाइप का इंजन। अब ध्यान से सुनना, ये एक ऐसी चीज होगी जो आपको शायद समझ ना आए, लेकिन आई एम प्रीटी श्योर कि आप लोग समझ लोगे, आप दिमाग वाले बोल। ये जो बूस्टर्स हैं, ये जो छोटे छोटे रॉकेट आपको दिख रहे हैं, ये है तीन जी सभी के पास, इसको हम कहते हैं बूस्टर्स। इनका वेट ही कुछ हजारों में होगा, ठीक है, इनको कहते हैं बूस्टर्स। बहुत बढ़िया प्रणीत, मुझे आंसर दे रहा है 6,40,000 kg, वेरी क्लोज डायमंड, वेरी डैम क्लोज, यस। सो तीन बूस्टर लेके जा रहे हैं। उसके अलावा आपके पास ये जो लोअर पार्ट है जीएसएलवी का, वो खुद एक इंजन है और ये एक लिक्विड इंजन है। क्या है, एक लिक्विड इंजन, यानी कि इसका जो फ्यूल है वो लिक्विड फॉर्म में है, और ये जो तीन बूस्टर्स हैं उसका जो फ्यूल का फॉर्म है वो सॉलिड फॉर्म में है, और सबसे लास्ट जो एंड में जो हमारा जीएसएलवी मार्क 3 का इंजन है, दैट इज नथिंग बट क्रायोजेनिक। आई एम प्रीटी श्योर क्रायोजेनिक का नाम आप लोगों ने शायद सुना होगा, नहीं सुना होगा। क्रायोजेनिक इज वन ऑफ द बेस्ट टाइप्स ऑफ इंजन्स विच एनी कंट्री कैन हैव, और जिस कंट्री ने डेवलप कर दिया क्रायोजेनिक इंजन, यानी कि उनका स्पेस रिसर्च पहुंच चुका है कम से कम 100 साल आगे। क्रायोजेनिक इंजन बच्चों, ये एक ऐसी टेक्निक है जिसमें आप फ्यूल को इतना कोल्ड कर देते हो, क्रायोजेनिक मतलब कोल्ड कर देना, फ्यूल को इतना कोल्ड कर देते हो कि उसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो 100 गुना बढ़ जाती है। अब कोल्ड क्यों करना है आपको, क्योंकि इमेजिन करो, आप लोगों ने सुना होगा LPG, दैट इज लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, इससे क्या हो जाता है, LPG सब जानते हैं ना, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, जो सिलेंडर आर्म हम घर में यूज करते हैं, उसमें बहुत सारे गैस को हम लिक्विफाई करके एक छोटे से कंटेनर में देते हैं जिसके वजह से आप उसको यूज कर पाते हो। वैसे इसको समझो कि बहुत ज्यादा फ्यूल है उसको आप कंडेंस करके छोटा करके इसमें समा पाते हो, करेक्ट, इसमें समा पाते हो। इससे क्या हो जाता है, पहली बात आपके पास बहुत ज्यादा फ्यूल हो जाता है, दूसरी बात वो सारा फ्यूल एक छोटे से जगह में स्टोर हो जाता है, बस, समझ रहे हो, द ब्रेन्स विच हैव गॉन बिहाइंड दिस, दिस इज सुपरबली अवे। तो बच्चों जैसे मैंने बताया, तीन टाइप के इंजन से आपके पास है, तीन बूस्टर्स, ये तीन बूस्टर्स आपको हेल्प करेंगे अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल को छोड़ने के लिए, और लिक्विड इंजन भी उसी का हेल्प करेगी, और ये जो क्रायोजेनिक इंजन है वो हेल्प करेगी सैटेलाइट का सेम यहां से ग्रेविटेशनल फोर्स छोड़ के बाहर जाने के लिए, और वहां से फिर मून की तरफ जाने के लिए हेल्प करेंगी जीएसएलवी मार्क 3 का। सो दिस इज सुपरबली एपिक, और इन सब चीजों के वजह से जीएसएलवी मार्क 3 का वेट समवेयर कम्स अबाउट, आई एम प्रीटी श्योर 640 टन्स, आई एम नॉट श्योर 64 और 640, समझ नहीं आ रहा है मेरे का, 640 टन्स, यस एग्जैक्टली राइट, तो 640 टन्स का हो जाता है आपका अपना जीएसएलवी मार्क 3, ठीक है। टोटल कॉस्ट कितना हुआ, किरण मुझसे पूछ रहा है कि सर टोटल कॉस्ट कितना हुआ, गेस मारो, टोटल कॉस्ट हुआ जीएसएलवी मार्क 3 अलॉन्ग विद दी सैटेलाइट्स 1000 करोड़, क्लोज टू 1000 करोड़, समवेयर अबाउट 987, तो हो जाता है आपका 1000 करोड़, यस, वर्ल्ड हैक्स, या डेफिनेटली ट्रू, द प्रोपेलेंट नॉट द फ्यूल, दैट इज ट्रू, ग्रेट, ऑसम, चलो बहुत बढ़िया, कूल गाइस, आई एम रियली हैप्पी दैट ऑल ऑफ यू आर एंजॉयिंग टिल नाउ, पीपल हु आर एंजॉयिंग, आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू गाइस टू पुट डाउन समथिंग ऑन द चैट राइट नाउ कॉल्ड एज बल्ले बल्ले, अभी चलो चैट में और फिर हम आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं, जल्दी से बल्ले बल्ले डाल दो, 978 करोड़ एग्जैक्टली कर अंकेश, तो इससे मैंने टोटल करके बोला 1000 करोड़, ठीक है, बल्ले बल्ले, बहुत बढ़िया गाइस, थैंक यू सो मच, यू आर सुपरबली ग्रेट यार, थैंक यू सो मच मैन, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत बढ़िया, चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो जीएसएलवी मार्क 3 के बारे में समझ में आ गया, अब जो ये जीएसएलवी मार्क 3 है इसके पास इतने सारे इंजन्स और इतने सारे फ्यूल्स क्यों होने चाहिए, ऑब्वियसली बात है, पहली ग्रेविटी को क्रॉस करना है, अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को तोड़ना है या तो उसके बाहर जाना है, दूसरा एयर ड्रैग, जब रॉकेट एटमॉस्फेयर के थ्रू घूमती है निकलती है तो इतना ज्यादा फ्रिक्शन होता है एटमॉस्फेयर के थ्रू, उसको हम कहते हैं एयर ड्रैग, ठीक है, और तीसरा फोर्स होता है जो थ्रस्ट होता है। ये थ्रस्ट क्या होता है, ये थ्रस्ट वही फोर्स है जो रॉकेट आपको देता है जब आपका प्रोपेलेंट यानी कि फ्यूल ऑफ द रॉकेट बर्न होता है, तो जो फोर्स प्रोड्यूस होती है उसको हम कहते हैं थ्रस्ट, यानी कि थ्रस्ट जो आपका है वो होता है अपवर्ड डायरेक्शन में, क्योंकि आपको रॉकेट को ऊपर की तरफ लेके जाना है, और वो किसके अगेंस्ट होता है, ग्रेविटी के और ड्रैग के, ठीक है, तो ग्रेविटी और ड्रैग के अगेंस्ट होता है आपका थ्रस्ट, और आपका जो थ्रस्ट है वो ग्रेविटी और ड्रैग से ज्यादा होना चाहिए तभी आपका रॉकेट ऊपर जाएगा, इजंट इट, इमेजिन करो
मेरा हाथ जो है दूसरे हाथ को ऊपर उठाने की कोशिश कर रहा है। वो कब उठा सकता है ऊपर? जब मेरे इस हाथ का फोर्स दूसरे हाथ के फोर्स से ज्यादा होगा तभी उठा पाएगा वो, वरना तो हम दोनों ऐसे झूलते रहेंगे ना। करेक्ट, एग्जैक्टली राइट। सो दैट्स द रीजन व्हाई द थ्रस्ट शुड बी ग्रेटर देन द ड्रैग एंड द ग्रेविटी, एज सिंपल एज दैट। तो इसी को लेकर अगर हम आगे बढ़ते हैं तो लेट्स अंडरस्टैंड दीज फोर्सेस इन मच मोर डिटेल, क्योंकि जो वो रोटेशन वाली चीज थी सब फोर्स के ऊपर डिपेंडेंट है। अब देखो ध्यान से, एयर ड्रैग के बारे में तो आपने समझ लिया, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कॉज बाय द एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर के एयर ड्रैग को क्रॉस करके ऊपर जाना है, चलो ठीक है। उसके बाद आता है आपका कैन, दिस कैन बी डेफिनेटली इग्नोर्ड आउट ऑफ द एटमॉस्फेयर, यानी कि स्पेस में आपका एटमॉस्फेयर है नहीं तो वहां पे एयर ड्रैग नहीं होगा, सिंपल सी बात है। एटमॉस्फेयर है तो ड्रैग है, वरना नहीं है, बाकी टाइम सब ग्रेविटी है। अब आगे बढ़ते हैं, ऑब्वियसली सेकंड पार्ट आता है आपकी ग्रेविटी, फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन हम सब ने 9th स्टैंडर्ड से पढ़ा हुआ है, 9th 10th 11th 12th आई एम प्रीटी श्योर कि सारे बच्चे यहां पे है। तो ग्रेविटी का फॉर्मूला क्या होता है? यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, दैट इज न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, स्टेट्स दैट द ग्रेविटेशनल फोर्स बिटवीन एनी टू ऑब्जेक्ट्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ देयर मासेस एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द रेडियस। तो जब फॉर्मूला क्या होता है? gmm बाई r स्क्वायर, ये हुआ हमारा फॉर्मूला, सिंपल। तो ग्रेविटेशनल फोर्स ऑन द रॉकेट विल बी गिवन बाई दैट फॉर्मूला ओनली, देयर आर नो चेंजेस। तो एक काम करते हैं, जल्दी से ना एक 70 kg पर्सन का, यानी कि मेरा वेट 100 किलोमीटर की दूरी में देखते हैं। इस एक्सरसाइज का क्या है रीजन, क्या क्यों कर रहे हैं एक्सरसाइज? ये एक्सरसाइज इसलिए कर रहे हैं, ये पता करना है कि क्या जब हम ऊपर जाते हैं ग्रेविटी कम होती है बढ़ती है, रॉकेट के ऊपर कितना डिफरेंस आ जाता है, ये समझते हैं। तो अगर मेरे पास 70 kg का एक ऑब्जेक्ट है, यानी कि मैं हूं, मैं जा रहा हूं ऊपर, उड़ उड़ के जा रहा हूं सुपरमैन की तरह, 100 किलोमीटर पर, मतलब एग्जैक्टली एट 100 किलोमीटर हाइट मेरे ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स कितना होगा, ठीक है, देखते हैं। तो मुझे बता कि मास ऑफ द अर्थ है 5.9 × 10^24। बच्चों कुछ कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ यहां पे ध्यान दो, मुझे पता है आप लोगों को आता है, ठीक है, सिर्फ यहां पे ध्यान दो, नोटबुक पेन सब छोड़ो, ऐसे बैठ जाओ, रिलैक्स करो और सेशन को देखो बस, ठीक है। तो आई हैव 5.9 × 10^24 kg मास वन, मास टू 70 लिया मैंने, रेडियस मेरा, रेडियस ऑफ अर्थ प्लस दिस ऑल्टीट्यूड 6500 किलोमीटर, और जी की वैल्यू है 6.67 × 10^-11 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर, ठीक है। इस सारी चीज को मैं डालता हूं फॉर्मूला में, जैसे मैंने इस फॉर्मूला में डाला, सारे वैल्यूज डाल दी मैंने, वैल्यूज डालने के बाद मुझे आता है 660 न्यूटन, 660 न्यूटन, 660 न्यूटन एट 100 किलोमीटर। सी लेवल पे क्या है? सी लेवल पे मेरा वेट है 686 न्यूटन। ये कैसे आया? ये सिंपल है, 70 × 9.8, वेट इज इक्वल टू मास इंटू एक्सेलेशन ड्यू टू ग्रेविटी, एम इंटू जी ना, तो मास इज 70 × 9.8 आएगा 686 न्यूटन, ठीक है। तो यानी कि सी लेवल पे, यानी कि जहां मैं अभी खड़ा हूं वहां पे 686 न्यूटन है, और 100 किलोमीटर ऊपर, 100 किलोमीटर ऊपर मतलब स्ट्रेटोस्फीयर क्रॉस कर गया, स्ट्रेटोस्फीयर क्रॉस कर गया, उस वक्त मेरा, मेरे पे ग्रेविटेशनल फोर्स है 660 न्यूटन। कुछ ज्यादा डिफरेंस है? कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ 26 न्यूटन का डिफरेंस है। तो यानी कि फोर्स आपको ऑलमोस्ट सेम प्रोड्यूस करना होगा बाय द रॉकेट ताकि पूरा वो स्पेस तक पहुंच पाए। आप थ्रस्ट की वैल्यू को कम नहीं कर सकते हो, ये प्रूव हो गया, ठीक है। तो ग्रेविटी कॉन्स्टेंटली एक्ट करती है, थोड़ा कम होता है लेकिन कॉन्स्टेंटली एक्ट करती है, लेकिन उसके अलावा एयर ड्रैग अभी भी एक्ट कर रहा है, ठीक है। तो हम आगे बढ़ते हैं। अब इमेजिन करो कि ओके, इतने सारे चीजों को तोड़कर मेरा जो स्पेस शटल है या तो रॉकेट है वो पहुंच चुका है स्पेस में, ठीक है। स्पेस में जाने के बाद हम सब जानते हैं कि एस्ट्रोनॉट फ्लोट करते हैं, फिलहाल इसमें कोई एस्ट्रोनॉट है नहीं, लेकिन इसका मतलब ये भी हो सकता है कि रॉकेट भी फ्लोट करने लग जाएगा। मेरा क्वेश्चन ये है आपका कि ये एस्ट्रोनॉट जो है फ्लोट कैसे कर पाते हैं? एनी आइडियाज गाइस, एनी आइडियाज कि एस्ट्रोनॉट कैसे हमारे जो है स्पेस में फ्लोट कर पाते हैं? इसका कोई एक आंसर दे देगा मुझे? लक्ष्मी जी, अब इट इज एस्केप वेलोसिटी राइट? यस संजय, ऑब्वियसली, डेफिनेटली गौरी, आई कंप्लीटली ट्रस्ट। सर बाहुबली ब्राह्मण में भी फेमस हो रहा है, अरे बिल्कुल अमेजिंग गुप्ता। नो ग्रेविटी, सी विदाउट ग्रेविटी ना, हाँ लगा था मुझे, मुझे ये बहुत ज्यादा लगा था कि आप लोग कहोगे, बहुत लोग कहोगे कि नो ग्रेविटी, जीरो ग्रेविटी इन स्पेस। मेरे प्यारे बच्चों, अगर स्पेस में ग्रेविटी नहीं है तो ये जो हमारे 8 प्लैनेट्स हैं वो सन के सराउंडिंग में कैसे घूम रही है? सन की ग्रेविटी कहां गई? सन की ग्रेविटी कहां गई?
सोचो, इतने जल्दी आंसर मत दो, सोचो, समझ में आ रहा है? तो स्पेस में पहुंचने के बाद हो सकता है कि अर्थ की ग्रेविटी ना हो, हो सकता है अर्थ की ग्रेविटी ना हो, सन की ग्रेविटी तो है ना, बाकी प्लैनेट्स की ग्रेविटी तो है ना, मून की भी ग्रेविटी है, अर्थ की ग्रेविटी भी होगी, तो आप कैसे कह सकते हो कि जीरो ग्रेविटी है? तो मेरे बच्चों, ये जो मिसकंसेप्शन है अपने दिमाग से निकाल लो कि स्पेस में आपकी जो ग्रेविटी होती है जीरो, निकाल लो अपने दिमाग से, सबसे बड़ी मिसकंसेप्शन है। वहां पे एटमॉस्फेयर नहीं होता है तो ये सही बात है, ठीक है? तो अभी भी आप सोच रहे होगे, ठीक है सर, आपने बता दिया ग्रेविटी है, तो बताओ कि एस्ट्रोनॉट्स फ्लोट कैसे कर रहे हैं? मैं बताता हूं आपको। इमेजिन करो ये जो ऑब्जेक्ट है नीचे गिर रहा है, क्या हो रहा है? नीचे गिर रहा है, और जैसे ही नीचे गिरेगा मैं इसको इस हाथ से मार दूंगा, तब क्या होगा? वो उस तरफ निकल जाएगा ना, नीचे नहीं गिरेगा, उस तरफ निकल जाएगा, समझ रहे हो? ऑब्जेक्ट नीचे गिर रहा है, मैं उसको ऐसे मार रहा हूं और वो ऐसा निकल जाता है, नीचे नहीं गिरेगा, उस तरफ चला जाएगा। अब इमेजिन करो ऑब्जेक्ट नीचे गिर रहा है और मैंने इसको मारा नहीं, मैं इसको पकड़ के लेके गया, तो क्या हुआ? नीचे नहीं गिरा वो, मैं उसे पकड़ के लेके जा रहा हूं कंटिन्यूअसली। ऐसे समझो, अभी सारे एस्ट्रोनॉट्स कंटिन्यूअसली गिर रहे हैं, किसकी तरफ? अर्थ की तरफ, कंटिन्यूअसली गिर रहे हैं। लेकिन जो हमारा स्पेस शटल है, यानी कि जो ISS है, जहां पर एस्ट्रोनॉट्स रहते हैं, जिसको कहते हैं हम इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, वो क्या कर रहा है? उसने एस्ट्रोनॉट्स को पकड़ा हुआ है और अर्थ के इर्द गिर्द घूम रहा है इतनी तेजी से कि एस्ट्रोनॉट्स नीचे ना गिर पाए, बस घूमते रहे, समझ में आ रहा है? पेन नीचे गिरा, मैंने गिरने नहीं था, पकड़ लिया लेके गया। ISS वही करता है, एस्ट्रोनॉट्स गिर रहे हैं, पकड़ा लेके गया, समझ रहे हो आप? तो इसका मतलब यह हुआ, अगर समझो ये पेन गिर रहा है और मैं ऐसे धीरे से मारूं तब भी वो नीचे गिरेगा, मुझे जोर से मारना पड़ेगा ताकि वो दूर जाए। तो यानी कि ISS को, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को, इतने जोर से एस्ट्रोनॉट्स को घुमाना होगा ताकि अर्थ की ग्रेविटेशनल पुल उसे खींच ना पाए और बस वो घूमते रहे। तो अगर मैं आपको एक रैंडम वैल्यू दूं, ऑलमोस्ट क्लोज टू द वैल्यू ऑफ ISS स्पीड, जिस स्पीड से ISS घूमता है अर्थ के इर्द-गिर्द, आपको मिल जाएगा समवेयर अबाउट 22,000 किलोमीटर्स पर आर, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, यस 22,000 किलोमीटर पर आर, ठीक है? समझ रहे हो आप किस स्पीड से घूमता है ये? मतलब 22,000 किलोमीटर पर आर, डैम दैट्स वे टू मच, isn't it? Yes. तो मेरे बच्चों, अगली बार कोई बोले तो बोलना एस्ट्रोनॉट्स क्यों फ्लोट करते हैं, क्योंकि हमारे जो एस्ट्रोनॉट्स है स्काई डाइविंग कर रहे हैं, वो कंटिन्यूअसली स्काई डाइविंग कर रहे हैं, लेकिन ISS जो है उसको स्काई डाइविंग करने दे नहीं रहा है, सिंपल, ठीक है? इतना ही हो रहा है। अब आगे बढ़ते हैं गाइस। नाउ हम सब जानते हैं कि थ्रस्ट का मतलब क्या होता है। थ्रस्ट वो फोर्स है जो आपके रॉकेट को ऊपर की तरफ लेके जाता है, ठीक है, ऊपर की तरफ ले जाता है। अब हाउ डज द रॉकेट जनरेट सो मच थ्रस्ट, ये भी बात हमने कर ली, ये बात हमने कर ली थी कि हमारे JSLV Mark 3 के पास तीन मेन इंजन्स है जो इसकी हेल्प करती है, ठीक है? और ऑब्वियसली हम सब जानते हैं थर्ड लॉ ऑफ मोशन का इस्तेमाल यहां पे होता है, जिसकी वजह से जो रॉकेट थ्रस्ट प्रोड्यूस करती है उसके रिएक्शन की वजह से रॉकेट ऊपर की तरफ जाता है, समझ चुके हैं? आगे बढ़ते हैं, चलो ठीक है। अब आते हैं हम फ्लाइट ऑफ रॉकेट की तरफ, और अब हम धीरे धीरे समझेंगे कि हर एक पार्ट में क्या हो रहा है। अब आता है पहला पार्ट, ठीक है? अब मेरा जो रॉकेट, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है भाई गाइस हमारे इस सेशन का। आई एम प्रीटी श्योर कि ऑलमोस्ट 400 बच्चे इस सेशन को देख रहे हैं। तो अब हम समझेंगे पार्ट बाय पार्ट इन तीनों फोर्सेस का क्या इस्तेमाल होता है इन द केस ऑफ द रॉकेट, और एक मेजर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम अभी हम आंसर करेंगे कि हमारा जो रॉकेट है, हमारा जो सैटेलाइट है, वो क्यों गोल गोल घूम कर जाता है, मून में डायरेक्टली क्यों नहीं जाता है? इसका आंसर भी अभी आएगा मेरे बच्चों, ध्यान से देख लेना यहां पे, ठीक है? ओके, तो नाउ द रॉकेट इज एट द लॉन्चिंग पैड। जब लॉन्च पैड में रॉकेट है, ऑब्वियसली ग्रेविटी उस पर एक्ट कर रही है, तो ग्रेविटी इज प्रीटी हाई, क्योंकि वो उड़ नहीं रहा है, आपका जो एयर ड्रैग है वो निल है, जीरो है, ऊपर से आपका थ्रस्ट भी निल है, क्योंकि अभी तक इंजन स्टार्ट नहीं हुए हैं। अब क्या हो रहा है? अब इंजन स्टार्ट हो चुका है, रॉकेट टेक ऑफ कर चुका है। तो मेरे बच्चों, जब रॉकेट टेक ऑफ कर देगा, ग्रेविटी तब भी हाई होगी, एयर ड्रैग हाई हो जाएगा, क्योंकि अभी आप एटमॉस्फेयर के क्रॉस करके जा रहे हो,
और थ्रस्ट भी हाई हो जाएगी. अगर थ्रस्ट हाई नहीं होगी तो ग्रेविटी और एयर ड्रैग को कैसे क्रॉस कर पाएगी? Isn't it? It has to be more than the gravity and the air drag so that the thrust can take the rocket upward. हो गया, करेक्ट. सौभाग्य ISS इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन. अब आगे क्या हुआ? अब रॉकेट आपके एटमोस्फियर के एंड तक पहुंच चुके हैं, मतलब ऑलमोस्ट हो रहा है, जहां पे आपके जो बूस्टर्स लगे हुए थे, तीन बूस्टर्स जो लगे हुए थे, उनका फ्यूल खत्म होने को आ चुका है. ठीक है, द फर्स्ट फ्यूल टैंक वन गेटिंग एम्प्टी, खत्म होने को आ चुका है. वहां पे क्या होगा? एटमोस्फियर के एंड तक आपका एयर ड्रैग लेस हो चुका होगा, क्योंकि एटमोस्फियर तो खत्म होने को आ गया ना. एटमोस्फियर की डेंसिटी जैसे हम ऊपर जाते हैं वो कम होती जाती है, जानते हैं हम, तो एयर ड्रैग कम होते जाएगा. तो उस पोजीशन में आपकी एयर ड्रैग कम होगी, ग्रेविटी भी हाई होगी, ऑब्वियसली थ्रस्ट भी हाई रहेगा, थ्रस्ट कम नहीं होने वाला. अब आगे, अब क्या हुआ? आपके जो बूस्टर्स लगे हुए थे वो खत्म हो चुके हैं, उनका फ्यूल खत्म हो चुका है, उनका प्रोपेलेंट खत्म हो चुका है, वो हो गए निकल, वो हो गए गायब. क्यों हो गए गायब? ये टेक्निक है जिसको हम कहते हैं वेट प्रिडिक्शन टेक्निक. अब ISRO चाहता तो इस पूरे बूस्टर्स को लेके चला जाता, लेकिन बूस्टर्स का वेट इटसेल्फ इज समवेयर अबाउट 20 टन्स, तो क्यों लेके जाएगा वो? नहीं लेके जाना मुझे. वो क्या करेगा? वो बूस्टर्स को डिटैच कर देगा और बूस्टर्स वापस अर्थ में आके गिर जाएंगे. ठीक है, वापस अर्थ में आके गिर जाएंगे, या तो वो एरोडायनेमिक हीटिंग की वजह से एटमोस्फेयर में जल जाएंगे, जो भी है. ठीक है, तो अब क्या हुआ? इंस्टेड ऑफ कैरिंग द एम्प्टी टैंक, एम्प्टी टैंक इज बीन ड्रॉप्ड. अब हमारा सैटेलाइट जो है, हमारा जो रॉकेट है, वो हल्का हो चुका है, फोर्सेस सेम है, ग्रेविटी अभी भी हाई है, थ्रस्ट अभी भी हाई है, एयर ड्रैग कम हो चुका है. अब और जाते हैं आगे. अब हमारा जो रॉकेट है वो पहुंच चुका है स्पेस में. ठीक है, अब हमारा रॉकेट पहुंच चुका है स्पेस में, जहां पे ग्रेविटी थोड़ी रिड्यूस हो चुकी होगी. किसकी ग्रेविटी? अर्थ की ग्रेविटी थोड़ी रिड्यूस हो चुकी होगी, बाकी सन और मून की ग्रेविटी लग रही है अभी भी. ठीक है, स्पेस में जाने के बाद सारी ग्रेविटी ऑन है, जीरो नहीं है, ये हमने पढ़ लिया है. एयर ड्रैग जीरो, क्यों? स्पेस में नो एटमॉस्फेयर, तो एयर ड्रैग जीरो. थ्रस्ट अभी भी हाई. क्यों हाई है? क्योंकि उस थ्रस्ट से हमारा जो है रॉकेट लॉन्च हुआ था, उसी थ्रस्ट को मेंटेन करते हुए स्पेस में पहुंची है. नाउ सिंस देयर इज नो एटमॉस्फेयर इन द स्पेस, देयर इज नो फ्रिक्शन, और जब फ्रिक्शन नहीं है, इस हमारे रॉकेट की वेलोसिटी कम क्यों होगी? कम नहीं होनी चाहिए ना. जब मैं चल रहा हूं, फ्रिक्शन मुझे रोकता है, जब एटमॉस्फेयर रहा ही नहीं, फ्रिक्शन रहा ही नहीं, तो रॉकेट की वेलोसिटी कम क्यों होगी? नहीं होनी चाहिए. सिंपल, समझ में आया? सो थ्रस्ट इज रियली हाई, और यहां पे आपका जो सेकंड इंजन है, नेगलिजिबल एयर ड्रैग इन स्पेस, फर्दर वेट रिडक्शन बाय लूजिंग एरोडायनामिक पार्ट्स एंड एम्प्टी टैंक्स. अभी आपका जो सेकंड इंजन है और जो एरोडायनामिक पार्ट्स है, यानी कि जो रॉकेट का नोज कोन है, वो सब निकाल दिया जाता है, सब निकल जाते हैं और स्पेस में पहुंच चुका होता है. फाइनली एक स्टेज ऐसा आता है जब हमारे जो सैटेलाइट है, यानी कि जो ऑर्बिटर है, हमारा GSLV Mark 3 ऑर्बिटर को ऑर्बिट में डाल देता है. कहां डालता है? ऑर्बिट में डाल देता है. जब ऑर्बिट में डालता है, ग्रेविटी और थ्रस्ट सेम, एयर ड्रैग नहीं. अब एक बहुत इंपॉर्टेंट सी बात पूछनी है आपको. ऑर्बिट में तो डाल दिया, कौन से ऑर्बिट में डाला? कौन से ऑर्बिट में डाला है? GSLV Mark 3 ने सैटेलाइट को, यानी कि ऑर्बिटर को, कौन से ऑर्बिट में डाला? पोलार, जियो स्टेशनरी, जियो सिंक्रोनस या सनसिंक्रोनस? बताइए, जल्दी बताइए. अर्थ के ऑर्बिट्स होने का ऑब्वियसली, लेकिन कौन से वाले ऑर्बिट में? बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्बिट्स है, अगर आपको पता नहीं है तो फिर भी गेस मार लेना, मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से ऑर्बिट्स होते हैं. सी में डाला है, ऑप्शन सी बता रहे हो आप. जियो सिंक्रोनस ऑप्शन बी भी बहुत लोग बता रहे हैं, सनसिंक्रोनस बता रहे हैं बहुत लोग, जियो स्टेशनरी बता रहे हैं. अच्छा, तो मेरे बच्चों मुझे बताना कि GSLV का फुल फॉर्म क्या है? GSLV का फुल फॉर्म क्या बताना मुझे? जो हमारा GSLV Mark 3 है उसका फुल फॉर्म क्या है? एग्जैक्टली राइट सीमा, बिल्कुल सही. समझ रहे हो, मैंने हिंट दे दिया आपको अभी. प्रतीक्षा, बहुत बढ़िया, मैंने अभी आपको हिंट दे दिया. GSLV का फुल फॉर्म होता है जियो सिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल. क्या होता है? जियोसिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल, जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल होता है हमारा GSLV का फुल फॉर्म. तो उसी में आपको वर्ड मिल गया, जियोसिंक्रोनस. इस रीजन से आपके GSLV को GSLV कहा जाता है, क्योंकि GSLV ऐसी लॉन्च व्हीकल है
जो सैटेलाइट्स को जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में डालती है। इसी वजह से पीएसएलवी को पीएसएलवी कहा जाता है, क्योंकि पीएसएलवी का फुल फॉर्म होता है पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, जो आपके पोलार ऑर्बिट्स में आपके सैटेलाइट को डालता है। मैं बच्चों इन ऑर्बिट्स के बारे में जानने के लिए मैं कोई और सेशन ले लूंगा कभी और कोई दिन, लेकिन अभी हम फोकस करते हैं ऑप्शन सी, जियोसिंक्रोनस आपका सही आंसर है। तो हमारे सैटेलाइट अब आ चुके हैं जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट ऑर्बिट में, अब क्या करेगी वो, अब वो घूमना स्टार्ट कर दी। अब आता है आपका बेसिक क्वेश्चन। ओके, इस सर इसी का इंतजार था पूरे सेशन में, सर इसी का इंतजार था कि सर ये क्यों हो रहा है। मतलब आप देख सकते हो कि जीएसएलवी ने सैटेलाइट को छोड़ा जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में, वहां से सैटेलाइट ने 5 चक्करें मारी, उसके बाद निकला मून के लिए, मून में पहुंचने के बाद दोबारा 5 चक्कर मारी और फिर लैंड हुआ। वो इतने चक्कर मारने की जरूरत क्या है? अब बच्चों उसको ध्यान से समझना, नोटबुक पेन सब छोड़ दो, दिमाग लगाओ यहां पे और आप लोग कर लोगे इसको। यहां देखो ध्यान से समझो इसको, ठीक है, कुछ नहीं बस समझो इसे। जब आपकी सैटेलाइट स्पेस में होती है, जब आपकी सैटेलाइट स्पेस में होती है, मानो अर्थ से निकली, एक तो अर्थ की ग्रेविटेशन, फिर आता है मून, मून की तरफ जा रही है, मून की तरफ जाते जाते सन की ग्रेविटेशन, ठीक है, फिर मून की तरफ पहुंचती है तो मून की ग्रेविटेशन। तो यानी कि मेरे सैटेलाइट को अर्थ से मून तक जाने के लिए अर्थ का ग्रेविटेशन, सन के ग्रेविटेशन, मून के ग्रेविटेशन को ओवर क्रॉस करके जाना पड़ेगा। तो मतलब मैं जो इंजन यूज करूंगा उसमें इतनी फ्यूल होनी चाहिए कि वो सन के ग्रेविटेशन के अगेंस्ट जा सके, वो अर्थ के ग्रेविटेशन के अगेंस्ट जा सके, वो मून के ग्रेविटेशन के अगेंस्ट जा सके, जब तक मेरे अर्थ से सैटेलाइट मून तक नहीं पहुंच सकता। करेक्ट? और क्या इतनी फ्यूल हम खरीद सकते हैं? क्या इतनी फ्यूल हम ले जा सकते हैं स्पेस में? द आंसर इज नो। एग्जैक्ट लाइट वायरल वीडियोज, द आंसर इज नो। सबके अगेंस्ट किरण, आपके सैटेलाइट को सबके अगेंस्ट जाना है, नहीं हो सकता बच्चों। द आंसर इज नो। करेक्ट? तो अब हमारे फेमस फेमस साइंटिस्ट ने क्या उपाय निकाला इसका? उन्होंने एक चीज निकाली जिसको हम कहते हैं, ध्यान से पढ़ना, ग्रेविटी असिस्ट। क्या हुआ? ग्रेविटी असिस्ट। असिस्ट मतलब हेल्प, ग्रेविटी की हेल्प लेना। कैसे? अब ध्यान से देखो क्या हो रहा है, अब ध्यान से देखना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट सी चीज है, ध्यान से देखना। मेरा जो फाइनल डेस्टिनेशन क्या है, मेरे सैटेलाइट को यहां पहुंचना, कहां से? यहां से। वहां क्यों पहुंचना है? क्योंकि यहां पे मेरे मून की ग्रेविटेशनल पुल सैटेलाइट को खींच सकती है, मेरी मून की ग्रेविटेशनल पुल सैटेलाइट को खींच सकती है। अगर मैं, वरना मुझे यहां से डायरेक्टली जाना पड़ेगा सबके अगेंस्ट, नहीं हो सकता वो। समझ में आ गया? ठीक है, वहां क्यों पहुंचना? क्योंकि वहां से मेरी मून मुझे खींच सकती है, मेरी मून नहीं मतलब हम सबकी मून खींच सकते हैं। ठीक है, अब समझो ध्यान से, हमारा जो सैटेलाइट है पहले एक राउंड मारता है, और ये राउंड मारने के लिए मतलब अर्थ के सराउंड मूव करने के लिए उसको कोई एनर्जी की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि अर्थ की ऑर्बिट है वहां, और ऑर्बिट में मूव करते वक्त आपको कोई थ्रस्ट देने की जरूरत नहीं है, वो पुल ऑटोमेटिकली घूमता है। जैसे मून अर्थ के ऑटोमेटिकली सराउंडिंग में घूमता है, उसे और कोई चीज की जरूरत है नहीं, तो यहां पे भी सैटेलाइट खुद घूमता है। और कैसे घूमता है? क्योंकि इसके ऊपर कंटिन्यूअसली एक फोर्स होती है, जो फोर्स का नाम है आपका सेंट्रीपिटल फोर्स। समझ में आ गया? सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से आपका जो सैटेलाइट है वो घूमता रहता है। इसका एक बेसिक एग्जांपल मैं दूंगा, अगर मान लो मेरे पास एक रस्सी है, उस रस्सी में मेरे पास एक स्टोन है, ठीक है, और मेरे को ऐसे घुमा रहा हूं मैं, तो स्टोन घूमती रहेगी ना, स्टोन घूमती रहेगी। क्यों? क्योंकि सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है, मैं इसको ऐसे घुमा रहा हूं। ऐसे समझो कि अर्थ भी सैटेलाइट को ऐसे घुमाएगा, तो कोई फोर्स की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है, सेंट्रीपिटल फोर्स एक्ट कर रहा है ऑटोमेटिकली, तो आपकी सैटेलाइट ऐसे घूम रही है, तो नो फ्यूल रिक्वायर्ड। ठीक है, एक राउंड मारा, जैसे ही यहां पे आती है, अब हम एक छोटा सा थ्रस्ट देते हैं,
छोटा सा थ्रस्ट देते हैं जिसकी वजह से सैटेलाइट सेकेंड ऑर्बिट में शिफ्ट हो जाती है, छोटा सा थ्रस्ट, फिर वहां पहुंचने के बाद फिर घूमती है, फिर एक छोटा सा थ्रस्ट, फिर घूमती है, फिर एक छोटा सा थ्रस्ट, फिर घूमती है। तो हमने क्या किया, छोटे छोटे थ्रस्ट के बबल्स दिए, छोटे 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 थ्रस्ट के जेट्स दिए हमने, जिस वजह से आपका फ्यूल कंजप्शन बहुत कम हो गया। सिर्फ थ्रस्ट के लिए आप थोड़ा एक्सलेट कर रहे हो सैटेलाइट को, बस क्यों यूज करें सैटेलाइट के थ्रस्ट को, ताकि ऑर्बिट चेंज कर पाओ, और कुछ नहीं। फिर फाइनली एक और थ्रस्ट दिया, पहुंच गया आप यहां पर। तो पॉजिटिव वर्क की वजह से, या पॉजिटिव वर्क मतलब पॉजिटिव थ्रस्ट की वजह से आपका ऑर्बिट का साइज बढ़ता गया। अब सैटेलाइट की ऑर्बिट इतनी बड़ी हो चुकी है कि अगर मैं अभी थोड़ा सा और थ्रस्ट दूं वो अर्थ के ग्रेविटेशन के बाहर आ जाएगी, इतनी दूर हो चुकी है वो अर्थ से कि अब वो अर्थ के ग्रेविटेशन से बाहर आ गई। ठीक है, अब आप बोलोगे सर अर्थ के ग्रेविटेशन के बाहर आ गई, अब क्या होगा सैटेलाइट का, तो सैटेलाइट कहीं और चला जाएगा? नहीं, अब यहां पे हमें थ्रस्ट देने की जरूरत है नहीं, क्यों, सन है अभी हमारे अन्नदाता, सन जिंदा है, वो है वहां और हम भी रहेंगे जब तक वो रहेंगे, समझ रहे हो। तो अब सन की ग्रेविटेशनल एसिस्ट की वजह से, अब ग्रेविटेशन, अब यहां पे कौन हेल्प कर रहा है सैटेलाइट की, सन की ग्रेविटेशन, अब सन की ग्रेविटेशन सैटेलाइट को यहां तक पहुंचाएगी बिना कोई दिक्कत के, नो थ्रस्ट रिक्वायर्ड। जैसे वो यहां पहुंची, मून के ग्रेविटेशन ने पकड़ लिया, मून के ग्रेविटेशन ने पकड़ा। अब मैं सेम प्रोसीजर जो मैंने यहां पे किया था वो वहां करूंगा, लेकिन यहां पे मेरी ऑर्बिट की साइज बढ़ेगी नहीं, ऑर्बिट की साइज कम होगी। मैं फोर्स दूंगा ताकि मैं यहां से यहां और नजदीक जा सकूं मून के, और जैसे मैं सबसे नजदीक जा चुका होता हूं, सबसे पहले ऑर्बिट मून की जा चुका होता हूं, वहां पे मैं ऑर्बिटर ऑर्बिट करता रहता है, आपके लैंडर को इजेक्ट करता है, लैंडर जाता है मून में। बस बच्चों, सबको समझ में आ गया? गिव मी अ क्विक बले बले इफ ऑल ऑफ यू गाइस हैव अंडरस्टूड दिस एंटायर प्रोसीजर, की क्यों आपका सैटेलाइट स्ट्रेट नहीं जाता है, क्यों वैसे घूम घूम के जाता है। गिव मी अ क्विक बले बले ऑन द चैट। प्रीता, हैप्पी बर्थडे टू यू ऑलरेडी, ऑसम। आप सबके डाउट्स में एंड में लूंगा, तो टेंशन नहीं लेने का। थैंक यू सो मच गाइस, यस, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, awesome session, बहुत बढ़िया। If you guys are liking the session till now, guys, I want you guys to hit that like button as fast as possible. And I'm also proud to say कि ये शायद वेदांतु का पहला session था जहां पे session के start होने से पहले 100 likes हो चुके थे। And that is all because of you guys. Thank you so much. I want all of you guys to hit that like button as fast as possible. Or obviously share this session so that everyone knows about this amazing thing done by India. ठीक है, हो चुका है अब, बहुत बढ़िया guys, congratulations. तो आई एम प्रीटी श्योर कि आपको ये बात समझ में आ चुकी होगी। चलो ठीक है, तो हाँ ये सब पढ़ लिया हमने, हो चुका है शायद। हाँ, ये हमारा ऑर्बिट, देख लो ध्यान से, ये हमारा ऑर्बिट, अर्थ के चक्कर काटा सैटेलाइट ने और पहुंचा यहां पे। दिस इज सिमुलेशन क्रिएटेड बाय ISRO देमसेल्फ, अगर आप ध्यान से देखोगे, ठीक है, दोबारा देख लेना। अब स्टार्ट होगी, हाँ अर्थ से स्टार्ट हो रही है, पहला ऑर्बिट, दूसरा ऑर्बिट, तीसरा ऑर्बिट, चौथा ऑर्बिट, पांचवा ऑर्बिट, और निकला सबसे दूर और आ जाएगा आपके सैटेलाइट यहां पे, पकड़ा मून को। ठीक है, अब ध्यान से सोचो, यहां पे बहुत क्रिटिकल चीज है, जहां पे एक्चुअली बहुत ज्यादा दिमाग लगता है, ध्यान से सोचना। हमें कैसे पता सैटेलाइट यहां से निकलेगा और मून एग्जैक्टली यहां पर आएगी और उसको पकड़ लेगा वो? ये जो कैलकुलेशन है ना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हो? ये जब आप एरोस्पेस पढ़ोगे इन द फ्यूचर, अगर आप ले रहे हो एरोस्पेस एज ए सब्जेक्ट, तब आप समझोगे इस चीज को। ठीक है, ये सबसे बेहतरीन कैलकुलेशन है जो सारे के सारे स्पेस इंजीनियर्स एजेंसीज बहुत बढ़िया तरीके से करते हैं। इमेजिन करो, अगर ये कॉन्टैक्ट नहीं होता तो अब मेरा जो सैटेलाइट है ना वो निकल जाता, कहां, कहीं तो निकल जाता, यहां नहीं रुकता, कहीं तो निकल जाता, समझ रहे हो? इतने ज्यादा दूरी में ये कैलकुलेशन इतने प्रिसाइसली करना, दैट्स एन हैट्स ऑफ टू ISRO।
That's definitely as an hats off to ISRO guys. I want everyone to clap for that man. That is amazing. Thank you so much guys. So I'm pretty sure that you guys have understood this thing. And as we are, I'm pretty sure that this is our, yes, scan kar raha hai hamara Vikram. Vikram scan karte saath wo land karta hai, soft landing karta hai. Soft landing karne ke baad signal bhejta hai hamare earth ko ki main land kar chuka hu, ya to orbiter ko bhejta hai ye batane ke liye ki main land kar chuka hu. Uske baad wo pragyan ko nikalta hai. Pragyan ko bolta hai bacche ja experiment kar wapas aa. Pragyan nikalta hai bechara bachcha, wo jata hai, wo research karta hai. I'm pretty sure ki jaisa bhi maine padhaya इसके कहीं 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 लेवल ऊपर कॉम्प्लिकेशन हुई होंगी हैं और मुझसे जितना हो सका मैंने आपको बता दिया चंद्रयान 2 के बारे में बट डेफिनेटली हैट्स ऑफ टू एवरीवन हु हैव बीन अ पार्ट ऑफ चंद्रयान 2 सो माय डियर स्टूडेंट्स हैट्स ऑफ टू द पीपल बिहाइंड चंद्रयान 2 एंड दैट इज ऑल अबाउट मी टुडे दैट इज डेफिनेटली ऑल अबाउट मी टुडे Thank you so much guys for bearing with me for at least 45 minutes for letting know about this particular Chandrayaan 2. Hats off to ISRO, hats off to every project designer who were behind Chandrayaan 2. I am pretty sure ki yaar, aap logo kuch to samajh aaya hoga aaj ke baare mein. Correct? Chandrayaan 2 ke baare mein kuch to samajh mein aaya hoga. Jo bhi doubts ho abhi aap mujhe batana, main 5 minute aur aapke saath rahunga, uske baad chalunga. Agar aapko maza aaya, to let me know in the comment section, let me know on the likes, let me know why your shares. Do let me know कि आप लोगों को कैसा लगा इस सेशन के बारे में ठीक है थैंक यू सो मच गाइस मजा आ गया किरण बहुत बढ़िया यार बहुत बढ़िया थैंक यू सो मच मरिया मींस अ लॉट राइट थैंक यू सो मच प्रतीक्षा प्रियांशु भाई एलिप्टिकल पाथ प्रियांशु एलिप्टिकल पाथ सर चोजन क्योंकि सर्कुलर पाथ से बेटर होता है ना वो क्यों समझ लो सर्कुलर पाथ का रेडियस ऐसे होगा एलिप्टिकल पाथ का ऐसे होगा तो अंडरस्टैंड राइट या और मस्ट Sir, why its weight is more than Mangalyaan? Mrityunjay, because it has to carry a lot of stuff, na? It has to carry the rover, it has to carry the lander. So, obviously, zyada hai. Aur batao, why the rover goes only half a kilometer? Because, bachche, uski capacity itni hai, uska life itna hi hai. Uske upar ja nahi sakta hai wo. Usko utne hi duri ke liye banaya gaya hai. Theek hai? Thank you so much, guys. People are telling ki the session was awesome. थ्रस्ट का बताना है प्रिंसी थ्रस्ट का मतलब कितना बताना है थ्रस्ट कितना जनरेट होता है यार वो तो कैलकुलेट करना पड़ेगा मुझे या तो देख लेना यार रिसर्च कर लेना एक बार थोड़ा यार नहीं यार व्हाई नासे जेलस मधुर वो तो नासे से पूछना पड़ेगा भाई समझ सकते हो फैंटास्टिक बहुत बढ़िया मून पे ग्रेविटी कम नहीं होती मून पे ग्रेविटी ऑब्वियसली कम होती है विजेंद्र ऑब्वियसली कम होती है तो इससे बहुत सारे एक्स्ट्रा कैलकुलेशन लगते हैं मून में कि यार ग्रेविटी इतनी कम है तो वहां पर क्या होना चाहिए वो भी अलग है बहुत बढ़िया How it comes back? Ajay, it's not gonna come back. The lander, the rover, it's not gonna come back, so don't worry about it. ठीक है, lander काम है land करना, उसके बाद कुछ नहीं करना उसको. Lander और rover सिर्फ 15 दिन तक alive रहेंगे, उसके बाद वो गए. Orbiter एक साल तक moon के surrounding घूमता रहेगा, और एक साल के बाद orbiter भी गया. ठीक है, वापस नहीं आने वाले हैं ये, ध्यान से याद रखना. ठीक है. Is it a cuckoo? You want to study aerospace? I'm very proud that someone wants to study aerospace. ओके ग्रेट ऑसम थैंक यू सो मच गाइस चलो ठीक है इसी के साथ मैं एंड करता हूं आज का सेशन बहुत मजा आया थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट फॉर सच काइंड ऑफ अ टॉपिक मतलब हमारे रेगुलर सेशन में इतने बच्चे नहीं आते जिसमें इसमें आ चुके हैं थैंक यू सो मच गाइस फॉर दैट आई विल बी सीइंग गाइस नेक्स्ट टाइम विद सच अमेजिंग टॉपिक्स वंस बैक अगेन और अगर आपको इस बारे में और भी जानना हो तो मुझे बताना आई विल टेक सेपरेट सेशंस फॉर यू गाइस डू लेट मी ऑन द कमेंट सेक्शन कि कैसा लगा आपको आज का सेशन और मुझे बताना कि और क्या ले सकता हूं मैं Also hit that like button if you guys loved it. So my dear friends, finally, this is Abhishek signing off for today. You guys are damn amazing. I'll see you guys later. Bye-bye.